स्पैरो बहुत ज़्यादा जेलस हो रहा है और उस पर हमला करने वाला है वो। अगर स्पैरो ने मारा ना कोको फिर देखना मैं क्या करूँ। हाँ क्या स्पैरो गंदा बच्चा। हाँ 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 ओके जी। बेटा काश मैं समझ पाती हूँ आप क्या कहना चाह रहे हो मुझसे, जो आपके बाबा नहीं समझ सकते और वो शिकायत करते कि आप उनके सामने नहीं बोलते। मेरे सामने तो जुबान बंद ही नहीं होगी इसकी। जी व्हाट्स रॉन्ग व्हाट्स रॉन्ग व्हाट्स रॉन्ग। ली यारी लगाता है जी। मुझे नहीं समझ आ रही। हाँ क्या बात है जी। दूसरा वाला इतना गुस्से में क्यों देख रहा है? वो देख रहा है कि पता नहीं कौन सी कन्वर्सेशन चल रही है जिसमें मैं पार्ट नहीं ले पा रहा। वो काट के ही पार्ट ले सकता है खाली बस। हाँ हाँ उठा के देख ले कोको को ऐसा काटेगा। मैं बोल चुकी हूँ जो उसने मुझ पर हमला किया आज। स्पैरो की कोको तो जुबान ही बंद नहीं हो रही और आप मुझे कह रहे बोलता नहीं है। हाँ क्यों नहीं बोलता? बोलता है लेकिन चुप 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 आपने चुप क्यों बोला मैं बोलता है? कैमरा लेकर आता हूँ चुप हो जाता है, मैं कैमरा लेके आता हूँ चुप हो जाता है। इधर तो उसकी बोलती ही नहीं तुझे तो बेटा मैं कल बताऊंगा, सबर कर। मेरे आगे तुझे दिन भर मैं तुझे प्यार करता हूँ, उठाता हूँ, फिराता हूँ, घुमाता हूँ और मेरे साथ 2 नंबर ये हैं। माँ के साथ एक अलग बॉन्ड होता है और देखिए मैं हाथ फेरी हूँ फिर भी ये बोलती है।